मेरे 25 साल से छींकें चलती थी बहुत ज़्यादा। सुबह उठती और सुबह शाम को बहुत बुरा हाल रहता था, नाक बंद रहता था, गला बंद हो जाता था 25 साल से। लेकिन अब मैंने हर्षरेक्स आयुर्वेद सुल्तानपुरी दिल्ली से इलाज कराया, उसके बाद मैं अब बिल्कुल ठीक हो गया हूँ। अब किसी भाई को भी ये समस्या हो तो अपना इलाज सुल्तानपुरी नई दिल्ली से अपना इलाज कराए, हर्षरेक्स आयुर्वेद।